जनकपुरी से हैं कमलेश जी, स्वागत है आपका। हाँ जी। जी मैम। क्या नाम, मेरे ना घुटनों में दर्द है और कमर में दर्द है और खांसी इतनी है कि खांसी नहीं जा रही है। खांसी के लिए आपके किचन में पीपले हैं, जो गरम मसालों में होती है पीपले, या पीपला मूल भी कहते हैं। ये आधी तोड़ें और चूस के चबा के खा लें और गर्म पानी पी लें। ठीक है, दिन में 2 बार ऐसा करें तो आपकी खांसी अच्छी होना मुमकिन है। जो आपके दर्द है उसके लिए गोंद स्याह, एक गोंद है जिसको स्याह कहते हैं यानी काला कहते हैं, ये असली लेना है, नकली बहुत मिलता है। गोंद स्याह आधा ग्राम सुबह नाश्ते के बाद खाएं, आधा ग्राम रात को खाने के बाद खाएं। दूध या पानी से आप इसे खाएं तो आपको कमर और दूसरी जगहों का दर्द भी अच्छा होना मुमकिन है। बात करते हैं चंचल जी से, स्वागत है आपका। हाँ जी, मैंने हार्ट का ऑपरेशन कराया है। हार्ट का ऑपरेशन कराया है? हाँ जी, साल हो गया, 1.25 साल। ठीक है। ते मेरे ना पैरों में दर्द भी होती है, उठा नहीं जाता, हाथ पैरों में कमजोरी बहुत ज्यादा है। उम्र कितनी है आपकी? मेरी उम्र 62 साल। ठीक है मैम। दर्द भी होता है आपको? हाँ जी, हाँ जी। ठीक, देखिए गोंद स्याह खरीद लें और इसको पाउडर बना लें। कच्ची दवा है गोंद स्याह, असली लेना, और ये आधा आधा ग्राम 2 बार खाएं, नाश्ते और खाने के बाद। पानी से खाना आपके लिए बेहतर है। और पानी और इस बीमारी से ज़्यादा मुझे आपके हार्ट की फिक्र है। एक आता है नमक ज़ैतून। नमक ज़ैतून 1-2 चुटकी पानी में मिलाकर और 1-2 चुटकी खाने का सोडा पानी में मिलाकर, इस पानी से गोंद स्याह दिन में 2 बार खाएं तो आपको हार्ट को भी बहुत आसानी रहेगी। जिसको भी हार्ट की ये परेशानी होती बार बार होती है, तो ये नमक ज़ैतून और खाने का सोडा बार बार दिल की बीमारी, होने वाली बीमारी से रोक लेता है। और गोंद स्याह आपके दर्द के लिए है, इसे आधा आधा ग्राम खाना है, ये इस्तेमाल करें, आपको फ़ायदा मुमकिन है। प्रकाश जी से बात कर लेते हैं, स्वागत है सर आपका। नमस्कार जी। नमस्कार सर, कहाँ से बात कर रहे हैं? बहादुरगढ़ से जी। वैद जी नमस्कार जी। जय हिंद, स्वागत है आपका बहुत बहुत भाई। हाँ जी, प्रश्न करिए। प्रश्न ये है जी कि जो है ना मैं जी, हमारे ये पैरों में दर्द रहता है जी। कब से है दर्द? दर्द तो जी 2-3 साल से है जी ये, और चलता हूँ जो पैरों में अकड़न बनती है, नसों में खिंचाव बन जाता है, बैठने उठने में दिक्कत होती है। हमारा कोई नुस्खा इस्तेमाल नहीं किया आपने? अभी आपसे मैंने ये जो है ना ये गोंद स्याह मंगवा रखा है जी। इसको पाउडर बना लीजिए और 2 चुटकी सुबह और 2 चुटकी शाम खाइए। खाने के बाद 2 चुटकी सुबह, 2 चुटकी शाम, पानी या दूध से खाइए, आपको फ़ायदा होना मुमकिन है। मलीना जी, स्वागत है आपका। हेलो मैम, नमस्कार। जी नमस्कार। डॉक्टर साहब, मैं एक बात पूछना चाह रही थी आपसे। वो एक पेशेंट है, उनकी 60 साल हो गया एज। तो रात में 2-3 बार पेशाब करने उनको उठना पड़ता है। तो कह रहे किस टाइम सोऊं? सोने की तो कोई टाइम नहीं है। अगर इतनी छोटी रात में अगर 3 बार पेशाब करने जाओ, 2 बार, तो नींद तो पूरी नहीं होगी। तो इसके लिए कोई बता दीजिए। और गर्दन की दर्द के लिए डॉक्टर साहब, वो जैसे 2 एक्सरसाइज तो बताया आपने, वो तो ठीक है, मगर जो लेटने की जो तरीका है ना, वो करने के बाद गर्दन में दर्द होती है। तो गर्दन की दर्द छोड़, मतलब वो जो लेटने की जो वो छोड़ दूं, झंझनाट तो मेरे खत्म हो गया बिल्कुल ही। और ये खाने के सोडा और जो जैतून की नमक आलसी की पाउडर, ये मैं ही अगर खाऊं या घर की कोई और भी खाए तो इसमें नुकसान तो नहीं है डॉक्टर साहब? तो ये नमक ज़ैतून और खाने का सोडा और अलसी, ये है ही ऐसी चीज़ें कि कैसी भी एलर्जी हो उसको दूर कर देती है।
और ये आप भी ले सकते हैं, बगैर रोक के भी ले सकते हैं, और कोई भी ले सकता है। मैं बल्कि कहता हूँ, मैं कभी किसी से किसी दवा की सिफारिश नहीं करता, मैं तो दवा से को मना करता हूँ। लेकिन ये नमक ज़ैतून, खाने का सोडा और अलसी को मैं खुद कहता हूँ कि अगर आपको हमारे इस माहौल, जो हमारा नकली का माहौल और दवाइयों का, तेज़ दवाइयों के नुकसानात का माहौल से निकलना है, और आप ही चाहते हैं कि आप जो नकली और मिलावटी खा रहे हैं सब कुछ, इसका आप पर असर ही ना हो, तो नमक ज़ैतून और खाने का सोडा खाइए, अलसी भी खाइए। ये ऐसी चीज़ें हैं जो आपकी किडनी को बिल्कुल साफ़ कर देती हैं गंदगी से। जो भी नुकसान पहुंचता है नकली या जहरीला खाने का, वो हमारे लीवर और किडनी को पहुंचता है, और ये लीवर और किडनी को बिल्कुल साफ़ धो के मांज के, जैसे बर्तन आप रोज़ाना रख देते हैं, ऐसा कर देती है। और नकली दवाइयों के और असली दवाइयों के नुकसानात, देखिए हर आदमी, करोड़ों लोग हैं जो बग़ैर दवाइयों के ना जी सकते हैं ना कहीं जा सकते हैं। बग़ैर, जब जाते हैं तो इतनी दवाइयाँ साथ होती हैं, ऐसे करोड़ों लोग हैं। और उन दवाओं के नुकसानात भी है। कोई ब्लड प्रेशर की दवा खा रहा है तो कोई डायबिटीज़ की दवा खा रहा है, इसके नुकसानात बहुत होते हैं, बज़ाहिर फ़ायदा होता है। तो अगर 1 या 2 खुराक ये खा लिया करें, नमक ज़ैतून, खाने का सोडा, अलसी का, तो तमाम नुकसानात आपके बॉडी से बाहर चले जाते हैं। ज़रूर खाया करिए, रोगी भी खाएं, निरोगी भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। जी, यूरिन के लिए रात में जाना पड़ता है एक पेशेंट को। जी, एक सवाल रह जाता, आपने याद दिला दिया। देखिए अलसी, 3-4 चुटकी अलसी और 3-4 चुटकी ये लाजवंती, 3-4 चुटकी अलसी, 3-4 चुटकी लाजवंती, और बस एक चुटकी याद रखें, गलती मत करना, बस एक चुटकी गोंद चिलगोज़ा, एक चुटकी। ये एक खुराक दिन भर में खा लिया करिए, रात को खा लिया करिए। आपको बार बार पेशाब आने से राहत मिलना मुमकिन है। विद्या जी, स्वागत है आपका। मेरे घुटनों में दर्द है और पैर की हड्डी में। अच्छा देखिए, ये कौन सिया है, एसकेयर कैप्सूल है, आर केयर कैप्सूल है, इनसे फायदा होता है, किसी को जल्दी, किसी को देर में। अभी आप जल्दी खा रहे हैं, ये दवा बहुत दिन नहीं हुए हैं, 3-4 महीने इस्तेमाल करें। और वही जो एहतियात मैं बताता हूँ वो भी ज़रूरी है। एक तो ये कि वेस्टर्न टॉयलेट, कुर्सी वाला शौचालय इस्तेमाल करें, और ये जो काम है ना, झाड़ू पोंछे वाला काम, ये कुछ दिन के लिए किसी और से कराइए, आपको फ़ायदा होना मुमकिन है।